दोस्तों, हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की खिदमत में एक शख्स हाजिर हुआ और दस्ते अदब को जोड़कर अर्ज करने लगा कि या अली, मैं चाहता हूँ कि मेरे पास बहुत सारी दौलत हो। तो मौला अली ने फरमाया कि कितनी दौलत? तो वो शख्स कहने लगा कि इतनी दौलत कि मैं गिन ना सकूं। तो मौला अली ने इरशाद फरमाया कि जाके अपने वालिदैन की खिदमत कर। तो वो शख्स कहने लगा, या अली, मैं चाहता हूँ कि लोगों में मेरा नाम हो, बहुत सारे लोग मुझे जानते हों। तो मौला अली ने फिर इरशाद फरमाया कि जाके अपने वालिदैन की खिदमत कर। तो वो शख्स कहने लगा कि या अली, मैं चाहता हूँ कि लोगों के दिलों में मेरा घर हो, क्योंकि बहुत सारे लोगों को आप जानते होते हैं लेकिन आप उन्हें चाहते नहीं। तो वो कहने लगा कि मैं चाहता हूँ कि लोगों के दिलों में भी मेरा घर हो। तो मौला अली ने इरशाद फरमाया कि जा के